टुडे आई एम गोइंग टू रिव्यू अ कलरफुल लाइट लैम्प जो कि मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था। मुझे मार्केट में कहीं नहीं मिल रहा था। अनबॉक्स मैंने बहुत पहले कर लिया था बट मैंने यूज अभी कर रही हूँ। इसको असेंबल करना बहुत इजी था। इसमें ये कुछ आइटम्स निकले थे, लैम्प, रिमोट एंड ये स्टैंड। और ये जो रिमोट है इसके पीछे चिप लगी थी, इससे लॉक रहता है। ये मैंने आपको लाइट के साथ जला के दिखाया है कि कैसा लगता है जब आप लाइट ओपन रहती है। रिंग लाइट बंद थी एंड देन ये मैंने पूरी लाइट बंद करके जलाया है। इसके कलर्स सारे ब्राइट्स थे, एकदम सारे कलर्स यूनिक थे। मैंने आपको सारे कलर्स दिखाए हैं। आप इसमें लाइट को कम ज्यादा कर सकते हो, लाइट फ्लिकिंग होती है एंड मैनी ऑप्शंस आर देयर। एंड ये बहुत सही लाइट है, मेरी तरफ से तो बिग थम्स अप है। आप इसको जरूर परचेज कर सकते हो अगर आप अपनी वीडियो में लाइट इफेक्ट चाहिए तो। आई होप दिस विल हेल्प यू अगर आप कुछ ऐसा सिमिलर खरीदने का सोच रहे हो। एंड डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड शेयर एंड फॉलो फॉर मोर सच वीडियो।